थंडा हो जाइए नाकरू खाली पानी बहुची से गोटे औषध बनईदेवी जोटा कि आमर प्रिय माँ तुलसी देवी माँ पत्र नहीं आसबि अदा मिसेकी महू मिसेकी स्टोर कर रखी टिके खुआबी। तो चलते मुझे तुलसी पत्र तोड़िक आनी तुलसी तो समस्त प्रिय तुलसी उपकारिता किए न जाने। चलते बाबा पिंछा धरिक आइलु पिंछा आने पिंछा पिंछा आने आने पिंछा आने मुझे पिंछार तुलसी पत्र आनिक रखीदे ए मु पत्र तोलिक आनी अधा ताको मु भलसे हलदी पकईकी गोटे 5-10 मिनट बोली छाड़देवी पानी में बतुराई देवी जो द्वारा कि माने किसी पोक पोक थी तो चलीज भलसे सफा करके भलसे सफा करके माने भलसे सफा करदे रखीदे। तो चलते मुझे पानी में बतुराई दूसरी हलदी पानी देकी देखो मुझे हलदी पानी देकी बतुराई दूसरी हलदी टे मिसई दूसरी मिसई भलसे टे घाटिकी रखीदे जो द्वारा कि माने पोक पोक जदि भी किसी थी कि कौन ताहले से गुड़ा सब बाहर जीव माने जहाँ भी इन्फेक्शन थी जीव हरी। तो यही तुलसी माने पत्रर महिमा माने गुण किए न जाने ठंडा काशरू कफरू माने पेट गैस रु हजम रु सबू थी आमर तुलसी माने सबू आयुर्वेदिक जिनिस तुलसी पत्र मिसी थाए तार सबू जिनिस आम बहुत उपयोगी। तो से बोली ना तो आमर माँ देवी तुलसी देवी माँ माने बर पाई तार मूलरू डाला पर्यटन सबू जिनिस केवल उपकारिता ही उपकारिता। तो अभी मुझे छाड़ी दूसरी सेमती 5-10 मिनट बोली देखो छोट पिला हो कि बड़ लोक हो कि माने जी भी खाईपर आयुर्वेदिक जिनिस किसी भी माने कथा नुह। तो से बोली मो अदा खंडे नहीं जाइए तो अधिका पत्र टी आनी ताटिया खंडे पत्र आनी देखूँ तो ता दिहरे मु नहीं जाऊँगी टिके लवंग जोड़ा कि मंजी थी लवंगटा टी भल कम दिए। तो से फुल थी माने लवंग 7-8टा नहीं जाइए अल्प टिके अड़े माने गोलमरीच नहीं जाइए अदा खंडे नहीं जाइए आपको भलसे कोदेवी आपको भलसे कुटण कर दूसरी भलसे कुटण कर दूसरी कुटिकी जब गरम पानी फुटेकी भी ग्राइंडिंग करें महू मिसई पारे मुझे रखीदे स्टोर करके। तो देखूँ हो जाइए मुझे बसई देती गोटे ग्लास पानी दूसरी आउ गोटे ग्लास माने अधा ग्लास पानी दूसरी तापर मु सब तुलसी को लेकिन तादेह पकई दूसरी। जदि छोट पिला भी माने अधिका टिके कम बयस माने वर्षे 7 मास 8 मास छुआ को जदि दौरड़ा भी माने महू माने ये दौरड़ा को फास्ट फुटेदब तापर छाणी सागर महू मिसेकी पिया हो ठंडा काश कफ पाई यहाँ मो पुओ को खुआली किंतु एबे से बड़ है तो से मुझे टी खाबार अच्छी ठंडा काश समस्ते खाईपर से मुझे अधिका बनई दूसरी। तो देखूँ जोटा टी मो पुओ कि आम बनाऊँगी से सेयार कर आपण मैंने चाहिए आपण मैंने बनई पारे स्टोर करेंगे आयुर्वेदिक जिनिस माने ये तो आयुर्वेदिक जानते आयुर्वेदिक कौन साइड इफेक्ट ना तो सेटा मु घरे बनई मो पुओ को खुआई मुझे खाई से बनाऊँगी के कुटी नौची आपको भी कुटी नौची। तो अबे मोर हो जाइए जोटा कि अदा लवंग आउ माने गोलमरीच तो मुझे आधे पकई दूसरी जाल को कम करदे माने मिली रखिकी माने जी पानी देचन तार हाफ कर नबा पानी को फुटेकी माने हाफ नुह तार हाफ रु आउ टिके अधिका कर नबा। तो फुटी जाऊ आम गोटे घोड़नी घोड़े दबा चलते मुझे चामच रे घाटी दूसरी फुटियापाई कि छाड़ीदे जिते बड़े माने गोटे ग्लास आउ हाफ देती ताने आम गोटे ग्लास करदे हाफ ग्लास माने सेमती फुटण होगी से गोटे ग्लास जिते हो आम छाणीदे। तुलसी पत्रटा खाईदेलु नहीं तुलसी पत्रटा खाईदे नहीं देखो तुलसी पत्र मो गुलू खाई काढ़ा बनवा को थे माने सांगे सांगे पीबार थे तो सांगे सांगे काढ़ा बनवार थे माने जदि थी ताहले 5-7टा तुलसी पत्र सहित टिके बेलपत्र टिके गोलमरीच टिके अदा टिके मिश्री मिसेकी माने टिके हलदी मिसेकी काढ़ा करके पिया जाए सेटा तो मुझे आगु अपलोड करी। तो यहाँ मुझे स्टोर कर रखापी निमंते बोली मुझे बनाऊँगी। तो आपण मानक निहाती भल लगे जदि भल लगे निहाती शेयर लाइक करेंगे आउ सब्सक्राइब करके मो चैनल सहित जोड़ी होकर रहिए जो द्वारा कि मुझे टिके भी माने मो छुआपाई जी मुझे जिनिस बनई छोट बेलू आज जाए जोड़ा जहाँटा बनई से मुझे कहीदे
आटा समस्त बोली तो स्टोर कर रखिनेबी किंतु काच पात्र थिले स्टोर कर रखिले टिके भल फ्रिज रे रखिनेबी जदि बाहर रखिबे 3-4 दिन तो मुझे अधिक टिके बनई से फ्रिज रे स्टोर कर रखिनेबी खुआइबा कि माने जदि टिके खाद्य पूर्वर माने खुआ जाए सकाळु संध्यारे तो जदि बेसिकी पत्र नहीं मुझे जेहेतु बेसी पत्र नहीं तो बेसी पत्र नहीं अल्प टिके खुआइबे माने गोटे चामच रे छोट छुआ को खुआइले माने गोटे चामच रे हाफ चामच खुआइबे आ जदि बड़ पिला खुआए माने निजे खाइबे ताहाले चामच रे चामच रु 1.5 चामच खाइ परिबे किछि कथा नुह किंतु जदि पत्र अधिक कम क्वांटिटी नहीं थिबे ताहाले माने अधिका 2 चामच खाइ परिबे छोट छुआ को भी गोटे चामच खाइ परिबे जदि पत्रडा माने कम नहीं था किंतु जेहेतु मु अधिका पत्र नहीं मु कम खुआबी कहीं सेटा गरम कर दिए देह को तो देखो आमर ए फुटुची अल्प अल्प फुटी गलानी आउ अल्प टिके फुटी गले हो तादेहरे मु काच पात्र गोटे मु धोईकी सफा करके रखीदेची ताको छाणीदेबा ठंडा हेले महू मिसेकी रखिबा हो जाइए आम ताको छाणीदेबा आनिक आम ताको छाणीदेबा भलसे देखो मुझे छाणी देती माने ठंडा हाँपाई छाड़देवा ये एमती हैरान कर तो मुझे रखीदेवी ना से ढाईदेव तो देखो एमती हैरान कर सब ढालिकी विंचुची चाहिए आपको भी माने सुखेकी ग्राइंडिंग करी चामच से टिके टिके खाई पारे सकाळु सकाळु तो यापाई मुझे कौटा करूँ ये सब ढाली दूसरी मतलब सुखापी मुझे सुखेदेवी जा ढाली दूसरी से बोली मुझे सुखे पारूनी यहाँ भी माने बहुत ही चमत्कार जिनिस खाली तुलसी थी ग्राइंड पेस्ट करी मुहरे भी लगे पार्टी किंतु आपको तो खाइबा द्वारा एत भल जोटा कि माने भितर देहर भितर भल रहिले आपे आपे बाहर भल रुझे आनी माने पंचुक पाई मुरुज देखूँ गोटे व्हाइट कलर गोटे रेड कलर ब्लैक कलर येलो कलर आउ ग्रीन कलर ऑरेंज कलर बोधे घरे अच्छी आ गोटे पिंक कलर भी घरे अच्छी मो बुलू हजे सब ढाली दूसरी मुझे डबारे भरी करदेवी मुझे स्टोर कर रखी नहीं महू मिसेकी डबारे रखी देखी स्टोर करके आमर तुलसी सिरप तुलसी महू भी ये मिसेदेवा कथा कि मिसेली मुझे खुआबी टिके खुआबी तो खाली तुलसी पानी की रखीदे कहीं बड़ लोक खाइले महू न मिसेले चलो कि अल्प टिके महू मिसे दूसरी चामच गोलीदेवी भलसे महू पानी पीदेव मो पिला रखीदे खाली पेटर अच्छी बोली मुझे गोटे चामच रे माने अल्प टिके टिके जाऊँगी तो मुझे पीआई देली आगे स्टोर कर रखीदेवी एतिक महू टिके बा महू खाऊ नहीं महू खाऊ नहीं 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 तो हो गला आमर ए महू माने देसी चिकित्सार तुलसी सिरप तुलसी काढ़ा यहाँ सका खाली पेटर टिके टिके खाइले देह भी भल तो मुझे बनई पारूनी या धरी धरी तापर एबे तो ताकू ठंडा है से बोली गछ भी बहुत सारा लगे से बोली मुझे बनईदेली आपण मैंने भी बनई पारे तो जदि केमी लगे वीडियो को निहाती लाइक करेंगे शेयर करेंगे यहाँ गाँव आनी महू तो सपोर्ट करेंगे आ सब्सक्राइब करके मत आगू नहीं जी देखो।